ओम हरि ओम। चल हंसा उस देश जहाँ तोरे पिया बसे। पूनम है हर रात वहाँ पर, हो न कभी अंधियारा। लाखों सूरज मिलकर निस दिन करे वहाँ उजियारा। उस नगरी में नेह का निर्मल दीप जरे बिन पाती। प्रेम की बरखा छम छम बरसे, मन हर से दिन राती। बस्ती बस्ती पर्वत पर्वत ढूंढे तुम्हें निगाहें। तुमसे चले और तुम तक पहुँचे मेरे मन की राही। ये है यात्रा मेरी यात्रा, ये है यात्रा मेरी यात्रा, ये है यात्रा मेरी यात्रा। नमस्कार। जिस धरती के स्पर्श से ही मन में दिव्यता जाग उठे वही तीर्थ है। ईश्वर की रची हुई सृष्टि का हर अंश अद्भुत है, लेकिन तीर्थों में आकर मन को जो संतोष प्राप्त होता है वो कहीं और संभव नहीं। इस संसार को 3.5 करोड़ तीर्थ स्थल अपने पुण्य और शक्तियों से पावन कर रहे हैं। ये तीर्थ स्थल इतने जागृत और इतने जीवनदायी शायद इसलिए हैं क्योंकि ये उन पवित्र नदियों के तट पर बसे हैं जिनमें साक्षात जीवन चेतना बहती है। ये नदियाँ माँ की तरह पहले जीवन देती हैं, फिर उसे सार्थक करती हैं। ऐसी ही एक मातृ स्वरूपा मोक्ष वाहिनी जलधारा है शिवपुत्री नर्मदा। नर्मदा की हर बूंद अमृत और हर तट तीर्थ है। ओम भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। एक बार सृष्टि के मंगल के लिए भगवान श्री सदाशिव ने मेकल पर्वत पर घोर तपस्या की। कठिन साधना के कारण भोलेनाथ के शरीर से पसीने की धारा बह निकली, जिसने धरती पर गिरते ही कन्या का रूप लिया। शिव के अंश से जन्मी इस कन्या ने सतयुग में 10,000 वर्षों तक भगवान शंकर की तपस्या की। भोलेनाथ प्रसन्न हुए और इस कन्या को नर्मदा नाम देकर पृथ्वी पर नदी के रूप में अवतरित हो अपनी शक्तियों से संसार का कल्याण करने का आदेश दिया। शिव ने नर्मदा को ये वचन भी दिया कि उनके दर्शनों से लोग जन्म जन्मांतर के दुखों से मुक्त हो जाएंगे और वे मनुष्य ही नहीं देवताओं की भी पूज्य होंगे। या देवी सर्वभूतेषु शक्तिरूपेण संस्थिता नमस्तस्यै नमस्तस्यै। आस्था बड़ी अद्भुत शक्ति है। मन में आस्था के दिए जल उठे तो कण कण में परमेश्वर के दर्शन होते हैं। बूंद बूंद में उनके अस्तित्व का आभास होता है। नर्मदा ईश्वरी शक्ति की ऐसी ही जीती जागती छवि है, जिसकी लहरों में पुण्य और पवित्रता का सागर हिलोरे लेता है। ये लहरें भारतवर्ष के एक विशाल अंश को दिव्यता से सींच रही हैं। समूचे मध्य भारत और पश्चिम भारत को मिली इस ईश्वरी कृपा का स्रोत है आस्थाओं का अमर तीर्थ अमरकंटक।